हेलो दोस्तों, मेरा नाम विजय और हमारे यूट्यूब चैनल विजय सपोर्ट में आपका स्वागत है। तो आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि फ़नी साउंड इफेक्ट कैसे डाउनलोड करें। अगर आप कॉमेडी वीडियो बनाते हैं या किसी भी तरीके का हंसी वाला फ़नी वीडियो बनाते हैं तो उसमें आप इस साउंड इफेक्ट को यूज कर सकते हैं और बिना किसी कॉपीराइट के। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा। तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर ओपन करना है और यहाँ पे उस एप्लीकेशन का नाम है निगेरिया कॉमेडी साउंड इफेक्ट। तो जैसे ही टाइप करके सर्च करेंगे तो यहाँ पे मैं पहले से टाइप करके देख लिया हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस एप्लीकेशन का नाम है निगेरिया कॉमेडी साउंड इफेक्ट। यहाँ पे सर्च करके आप ला सकते हैं यहाँ से, ठीक है। तो इसको सबसे पहले आपको डाउनलोड करके इंस्टॉल करना होगा। तो मैं पहले से ही डाउनलोड करके इसको चलाया हूँ, तभी इस पर मैं वीडियो बनाया हूँ, ठीक है, मतलब कि बना रहा हूँ। तो सबसे पहले इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके आपको सिंपली ओपन करना है। ओपन करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे कई तरीके का फनी साउंड इफेक्ट आ रहा है और इसको प्ले करके सुन भी सकते हैं और डाउनलोड भी कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद अपने किसी भी फनी वीडियो में यूज कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ऐसे साउंड इफेक्ट हैं जो आप यूज कर सकते हैं। तो चलिए कुछ मैं यहाँ पे आपको सुना देता हूँ। अब चलिए मैं इसमें से कुछ आपको सुना देता हूँ। तो अगर आप थोड़ा सा इसमें भी आप चेक कर सकते हैं, लेकिन चलिए मैं कुछ आपको यहाँ पे चेक करके सुनाऊँगा। तो चलिए मैं आपको कुछ क्लिप यहाँ पे है और यहाँ पे स्लैप भी है, देख सकते हैं। तो प्ले करता हूँ मैं, देख सकते हैं स्लैप मतलब कि थप्पड़ मारने वाला आवाज़ है। और यहाँ पे पंच भी है, देख सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे कई तरीके का पंच भी यहाँ पे मिल जाएगा। तो यहाँ पे इस तरीके का आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। और इसको अपने वीडियो में लगा के इफेक्ट को और काफ़ी मज़ेदार आप बना सकते हैं। और इसको डाउनलोड कैसे करना है, तो डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले बस एक ही काम करना होगा, सिंपली डाउनलोड पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे देख सकते हैं बस 2 ही सेकंड में यहाँ पे डाउनलोड सक्सेसफुली हो जाएगा और आपके फाइल मैनेजर में ये ऑडियो चला जाएगा। और इस ऑडियो को निकाल के आप अपने वीडियो में यूज कर सकते हैं। अगर और भी नया नया इफ़ेक्ट आप पाना चाहते हैं तो अभी मेरे इस वीडियो में कमेंट कर दीजिए।